बट ये तुम्हारा सॉफ्ट हो गया है यहाँ इस घर में। आप थोड़ा यूज करा कीजिए, ये रेजर वेजर ना चला के। कौन करता है ऐसे? बाप रे बाप। खूब सुंदर अगर क्लीन कर दिया जाए तुमको नहीं, और साड़ी पहन लो तो। वही बताया अभी बकवास। सुन पहले बतिया सुनो ना यार, पूरा जिस हरकत करते हो बढ़िया से काजल लगा के। बिल्कुल भी नहीं, मुझे लड़की बनने का बिल्कुल शौक नहीं। भाई चिकनी तू अपना बोरिया बिस्तरा ले और वहां से निकल जा। पवन भैया का मौसम और नीयत दोनों बिगड़ रहा है। पता रहे कहीं तेरे प्राइवेट प्रॉपर्टी पे वो सिग्नेचर मार दे। निकल ले कर ले।